तो दोस्तों कैसे हैं आप सब लोग। जैसे कि आप सभी जानते हैं, आज एक नए वीडियो के साथ आया हूँ। इस वीडियो में मैं जो आपको बताने वाला हूँ, इस वीडियो में एक सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट कवर किया है मैंने। इस वीडियो में जो डिफरेंस बिटवीन एनिमल एंड प्लांट सेल्स, ये दो पॉइंट मैंने कवर अप किया है। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे प्लांट सेल। प्लांट सेल जो है क्लास 7 से क्लास 9 तक बहुत इंपॉर्टेंट है। ये पॉइंट जो मैं पढ़ाने जा रहा हूँ, ये क्लास 7 से क्लास 9 तक बहुत इंपॉर्टेंट है। हर एग्जाम्स में पूछा जाता है, एनुअल एग्जाम या पीरियोडिक एग्जाम में। ओके, तो ध्यान दीजिए इधर। सबसे पहले जो पॉइंट आता है इसके अंदर, प्लांट सेल पोजेस सेल वॉल। मतलब प्लांट सेल जो है सेल वॉल पोज करती है, यानी कंटेन सेल प्लांट सेल के अंदर सेल वॉल होती है। फॉर एग्जाम्पल, अगर एग्जाम्पल है ये, अगर प्लांट सेल है, फॉर एग्जाम्पल इट इज अ प्लांट सेल, तो इसके अंदर जो होता है सेल वॉल कहां पर होता है? सेल वॉल होता है यहाँ पर। ये वाला जो कवरिंग एरिया है ना, ये है सेल वॉल का एरिया। ये वाला एरिया ये है सेल वॉल का एरिया। और सेकंड जो पॉइंट आता है, क्लोरोप्लास्ट आर प्रेजेंट इन द सेल। क्लोरोप्लास्ट आर प्रेजेंट मतलब सेल के अंदर जो प्रेजेंट होते हैं, क्लोरोप्लास्ट प्रेजेंट होते हैं प्लांट सेल के अंदर, लेकिन एनिमल सेल के अंदर नहीं होते। प्लांट क्लोरोप्लास्ट होते कहां पर है और उनका शेप कैसा होता है? क्लोरोप्लास्ट फॉर एग्जाम्पल कहीं पर होते हैं, कुछ इस तरह का शेप होता है उनका। ओके, और जो थर्ड पॉइंट आता है हायर, देख सकते हैं हायर प्लांट्स डू नॉट पोजेस सेंट्रोल्यूज। मतलब जो बड़े बड़े जो प्लांट्स होते हैं, फॉर एग्जांपल कुछ बड़े टाइप के प्लांट्स होते हैं, वो सेंट्रोल्यूज पोज नहीं करते, यानी उनके अंदर सेंट्रोल्यूज नहीं होता है। सेंट्रोल्यूज मतलब क्या होता है? इट इज अ पाइप लाइक स्ट्रक्चर्स। मतलब ये कुछ स्ट्रक्चर्स होते हैं जो पाइप लाइक दिखते हैं हमें, पाइप लाइक स्ट्रक्चर्स होते हैं, यानी कुछ इस तरह के होते हैं। वो इस साइड से कुछ इस तरह का, थोड़ा सा डिफिकल्ट है उसकी ड्राइंग, लेकिन पाइप लाइक स्ट्रक्चर्स होते हैं। और जो लास्ट पॉइंट आता है, सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, प्लांट सेल पोजेस लार्ज वैक्यूल्स। मतलब प्लांट सेल के अंदर बहुत लार्ज वैक्यूल होता है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर वैक्यूल होगा, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर। इसको मैं नेमिंग देता हूं सेल वॉल। और ये वाला है हमारा क्लोरोप्लास्ट, ये वाला क्लोरोप्लास्ट। और जो पाइप लाइक स्ट्रक्चर्स है उसे हम क्या कहते हैं? पाइप लाइक स्ट्रक्चर्स को सेंट्रोल्यूज कहते हैं, इसे सेंट्रोल्यूज कहते हैं। और जो लास्ट पॉइंट है पोजेस लार्ज वैक्यूल्स, मतलब प्लांट सेल है जो जिसके अंदर बहुत सारे लार्ज वैक्यूल्स होते हैं। और इन सबको और एक बार एक्सप्लेन करूंगा मैं। पोजेस सेल वॉल मतलब सेल वॉल होती है जो मेम्ब्रेनस कवरिंग होती है, जो सेल वॉल आउटर कवर होती है। ओके, और उम्मीद करता हूं आपको ये प्लांट सेल के 4 डिफरेंसेस समझ में आए होंगे। आप नेक्स्ट पॉइंट लेता हूं मैं, एनिमल। हाँ तो दोस्तों आए हैं नेक्स्ट पॉइंट की ओर। नेक्स्ट पॉइंट का नाम है एनिमल सेल। एनिमल सेल की इस वीडियो में मैंने ना सिर्फ 4 डिफरेंसेस बताए हैं। इस वीडियो में मैंने सिर्फ 4 डिफरेंसेस बताए। फॉर एग्जाम्पल पहला है नो सेल वॉल, यानी एनिमल सेल के अंदर सेल वॉल नहीं प्रेजेंट होती है। एक्सप्लेन करता हूं मैं इसको। अगर फॉर एग्जाम्पल से एनिमल सेल का शेप इस तरह नहीं होता। फॉर एग्जाम्पल मैं ले रहा हूं नो सेल वॉल, यानी सेल वॉल आपने पिछली बार तो देखा था कि प्लांट सेल में सेल वॉल होती है, लेकिन इसके अंदर नो सेल वॉल, सेल की वॉल नहीं होती। ओके, सेल की वॉल नहीं होती। और प्लांट सेल के अंदर सेल वॉल होती है। कंफ्यूज मत हो जाना, एनिमल सेल के अंदर होती है और प्लांट्स के अंदर, एनिमल्स के अंदर नहीं होती और प्लांट्स के अंदर होती है सेल वॉल। ओके, और सेकंड पॉइंट जो आता है नो क्लोरोप्लास्ट। हमने देखा था कि प्लांट्स के जो सेल के अंदर क्लोरोप्लास्ट कुछ इस टाइप का होता है, लेकिन एनिमल सेल के अंदर ये नहीं होता। एनिमल सेल के अंदर ये एब्सेंट होता है, इसकी प्रेजेंट नहीं होती। और जो थर्ड है हमारा हैविंग स्मॉल वैक्यूल्स। प्लांट सेल के अंदर बड़े वैक्यूल्स होते हैं और एनिमल सेल के अंदर छोटे वैक्यूल्स होते हैं। छोटे वैक्यूल्स यानी कुछ इस तरह के होते हैं। और जो लास्ट है पोजेस सेंट्रोल्यूज। ये जो है सेंट्रोल्यूज, इसके अंदर जो कंटेन होता है, यानी एनिमल सेल के अंदर पाइप लाइक स्ट्रक्चर होता है, कुछ इस तरह से दिखता है, इस तरह से उसका सर्कल जैसा सर्कल ऐसा फॉर्म हो जाता है। इसके फॉर्मेशन में सर्कल वाला फॉर्म होता है। ये जो लास्ट का पॉइंट है सबसे इंपॉर्टेंट है कि क्योंकि ये सेंट्रोल्यूज है जो एनिमल के अंदर कंटेन होता है और प्लांट के अंदर नहीं होता। ओके,
और एक बार अगर आपको एक्सप्लेन करना है तो बता दूंगा, सेल वॉल एब्सेंट होती है एनिमल सेल के अंदर। नो क्लोरोप्लास्ट, क्लोरोप्लास्ट भी नहीं होती है एनिमल सेल के अंदर। और जो थर्ड पार्ट है, हैविंग स्मॉल वैक्यूल्स, छोटे छोटे वैक्यूल्स होते हैं सिर्फ और सिर्फ एनिमल सेल के अंदर, और सेंट्रोलियस भी होते हैं एनिमल सेल के अंदर। और इसका जो अपोजिट होता है, यानी सेल वॉल होती है प्लांट सेल के अंदर, और क्लोरोप्लास्ट होता है प्लांट सेल के अंदर, स्मॉल की जगह लार्ज, हैविंग लार्ज वैक्यूल्स। यानी सिर्फ मैंने इस वीडियो में 4 डिफरेंसेस कवर अप किए हैं। बहुत सारे डिफरेंसेस है, फिर भी मैंने इस वीडियो में 4 डिफरेंसेस कवर किए हैं। तो आज की वीडियो के लिए इतना काफी है, आज के लिए इतना काफी है। तो लाइक कीजिए हमारी इस वीडियो को और सब्सक्राइब करना ना भूले अपने चैनल आपकी साइंस क्लास 9 को, और शेयर करें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय।